अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको नजर करते हैं दीका हैवानात। ये हैं जी खरगोश। मौज मस्तियाँ कर रहे हैं जी बेचारा। उसके बाद ये आपको दिखाते हैं हस्की डॉग। ये देखिए, वो एक डॉग है, सोया पड़ा है। उसके बाद आपको दिखाते हैं लाइन। ये देखिए, इसके बाद नेक्स्ट ये भी सो रही है। ये शेरनी है। ये देखो जी कैसे सो रही है। ये शेर देखिए, आप उसकी आवाज़ सुनाते हैं। ये देखिए जी इसकी आवाज़। ये शेर की आवाज़ थी, आपको सुनाई। इसके बाद हम आपको दिखाते हैं द टाइगर। क्या देख रहे हो आप? इसके बाद और खूबसूरत वेरी गुड, वेल डन, गुड हो गया जी। मंकी आपको दिखाते हैं। ये बंदरों का सरदार है। ये बहुत बड़ा है, इसको इसलिए अलग रखा गया। ये बहुत तंग करता था, पीछे आता था, इसलिए इसको ज़्यादा ही डाल दिया। लकड़ पकड़, ये है जी लकड़ पकड़। ये आना प्लांट दिखाते हैं आपको। ये भी सो रहा है। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं जी इसके बाद फिर आपको दिखाते हैं छोटे छोटे मुर्गे। ये भी चीता है, वो भी आपको दिखाते हैं। वो भी सो रहा है। इसके बाद परिंदों में आ जाते हैं जी। ये देखिए, नेक्स्ट बर्ड। माशाअल्लाह, ब्यूटीफुल बर्ड। ये तो मुर्गी है।
इसके तो माशाल्लाह बहुत बड़े बड़े सींग हैं, ये देखो जी, इसके तो सींग कितने बड़े हैं। ये है जी उसकी डॉग। क्यूट। ये जी पीकॉक मोर, बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। ये दो हैं, एक वाइट कलर का है